Hello everyone and welcome back to another video from Ozone Classes. In this video we are going to continue our discussion on the principles of biotechnology और आज हम बात करने वाले हैं about the fate of DNA piece जो कि आप host organism में integrate करवाने की कोशिश करते हैं. Now we already talked about the basics of recombinant DNA technology. So हम यहाँ पर बात करेंगे इस जीन के पीस की. This is our gene of interest. Now this piece of DNA is what? Firstly, cleaved by the restriction endonuclease. Restriction endonuclease की help से आपका जो ये piece of DNA है ये cleave किया जाएगा. And since it behaves as a cutter, इसे बोलते हैं आपकी molecular scissor. Okay, it is called as the molecular scissor which used to cleave the DNA segments at specific palindromic sequences. आपके स्पेसिफिक सीक्वेंसेस होंगे जिनको आइडेंटिफाई करके, जिनको रिकॉग्नाइज करके आपकी मॉलिक्यूलर सीजर इस जीन को काट देगी. नाउ व्हाट आर पैलिंड्रोमिक सीक्वेंसेस? दीज आर द सीक्वेंसेस विच कैन बी रीड इन सेम वे ऑन बोथ द स्ट्रैंड्स. फॉर एग्जांपल आपका ये वाला वर्ड एम ए एल ए वाई ए एल ए एम. And if you will read it in the opposite direction, M-A-L-A-Y-A-L-A-M. So, Malayalam is a palindromic word. Similarly, आपके जो nucleotide sequences हैं, if they are read in different segments in the same way, तो उन्हें आप कहेंगे palindromic sequences. अगर आप उन्हें अलग-अलग direction में पढ़ रहे हैं और तब भी आपको same segment और same repetitive जो है nitrogenous bases मिल रहे हैं, then you can call it palindromic. So, इस palindromic sequence को identify करके cleave करते हैं आपके restriction endonuclease. So, once it got cleaved, you will have your gene of interest. Now, firstly, you will integrate this gene of interest in your plasmid. So, this is the plasmid, let's say. This is the double-stranded plasmid. In this plasmid, you have integrated your gene of interest like this. Because your plasmid and this genomic segment were cleaved by the same restriction endonuclease. जब same restriction endonuclease आपका cleave करता है किसी segment को, so same तरीके के sticky ends बनते हैं. यानी कि same तरीके के nucleotides end में बचते हैं जो कि complementary होते हैं आपस में और वो साथ में जुड़ सकते हैं. Let's say कि ये मेरा है genomic DNA, मैंने इसको इस तरीके से काट दिया. So now this is फ्रेगमेंट, दिस इज अनदर फ्रेगमेंट और सेम मैंने क्लीव करवाया अपने प्लाज्मिड को. सो नाउ ये जो मेरा जीन ऑफ इंटरेस्ट है रेड वन विच आई हैव आइसोलेटेड फ्रॉम दिस सेगमेंट, दिस जीनोमिक सेगमेंट, मैं क्या करूंगा उस जीन ऑफ इंटरेस्ट को प्लाज्मिड के मेन पोर्शन के साथ इंटीग्रेट करवा दूंगा. ओके, बिकॉज दे हैव सेम स्टिकी एंड्स, ये दोनों साथ में कॉम्प्लीमेंट्री थे. देखो यार, तभी तो एकदम लॉक हो गए. Similarly, there are some complementary sequences which are present at the end. उन्हें आप sticky ends बोलते हैं. Sticky इसलिए बोलते हैं because ये complementary base pairing show करते हैं. यहाँ पर अगर adenine है तो यहाँ पर आपका thymine होगा और आपस में hydrogen bonds बनाकर वो दोनों stabilize हो जाएंगे. Alright? So, let me give you specific examples for that. If there is adenine on one sequence, thymine on another, cytosine and guanine, तो यहाँ पर क्या होगा दोस्तों? उसके अपोजिट जो सेगमेंट है, ये लेट से एक सीक्वेंस है, तो उसके अपोजिट सीक्वेंस में यहां पर टी होगा, यहां ए, यहां जी, यहां सी, ये दो बॉन्ड्स बना लेंगे आपस में, ये तीन बॉन्ड्स बना लेंगे और इस तरीके से आपकी कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयरिंग हो जाएगी. सो नाउ दिस इज द प्लाज्मिड. प्लाज्मिड बिहेव्स एज अ कैरियर और वेहीकल, और ये जो वेहीकल है ये आपका लेकर जाएगा होस्ट सेल में इस जीन ऑफ इंटरेस्ट को. नाउ इन द होस्ट सेल, लेट से दिस इज द जेनेटिक मटीरियल ऑफ होस्ट, दिस इज द जेनेटिक मटीरियल ऑफ होस्ट. Now fate means भविष्य, कि अब इस जीन फ्रेगमेंट का भविष्य क्या है. Whether it is going to integrate with this host genome or it is not going to integrate. So in most of the chances it is not going to integrate. So इसका कोई fate नहीं है inside the host cell because ये replicate नहीं कर पाएगा. Why it is not going to replicate? Because it is now not the part of the host genome. But in some cases, okay, so rare cases mein it becomes the part,
इट गॉट इंटीग्रेटेड विद दिस होस्ट जीनोम विद द हेल्प ऑफ अनदर एंजाइम कॉल्ड एज डीएनए लाइगेज। लाइगेज का मतलब होता है ज्वाइन करना। तो आपके डीएनए रेप्लिकेशन में भी आपने अगर सुना होगा कि ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स बनते हैं ऑन द डिसकंटिन्यूअस स्ट्रैंड। अगर आपको नहीं पता उसके बारे में तो मैं रेप्लिकेशन पे अलग से वीडियो बना दूंगा, काफी इंपॉर्टेंट है, समझ में भी आ जाएगा, अभी लिंक में चल रही है वीडियोस इसीलिए। सो वहां पर क्या है, देयर इज अ कंटिन्यूअस स्ट्रैंड इफ दिस इज द रेप्लिकेशन फोर्क। तो यहां पर एक स्ट्रैंड जो होता है दोस्तों बहुत कंटिन्यूअस होता है और यहां पर एक स्ट्रैंड जो होता है डिसकंटिन्यूअस होता है। सो यहां पर जो है दोस्तों ये जो है इन छोटे फ्रेगमेंट्स को आप लोग बोलते हैं ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स। ओके, सो दीज ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स नीड टू बी जॉइंड एट दीज पोजिशंस। यहां पर जो है निक बोलते हैं आप इन्हें, निक मतलब यहां पर फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड नहीं बना हुआ होता। सो व्हाट डज लाइगेज डू, लाइगेज यूज टू फॉर्म द फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड बिटवीन डिफरेंट नाइट्रोजिनस बेसिस, और ये बॉन्ड बनाकर एक निक को सील कर देता है आपका लाइगेज एंजाइम। सो यहां पर इट विल बी इंटीग्रेटेड, एंड इफ इट विल बी इंटीग्रेटेड देर इज अ वेरी स्पेसिफिक थिंग दैट शुड बी प्रेजेंट इन द होस्ट। यहां पर एक ORI रीजन प्रेजेंट होना चाहिए। ORI रीजन बेसिकली मीन्स योर ओरिजन ऑफ रेप्लिकेशन, ओरिजन ऑफ रेप्लिकेशन, यहां से आपका ORI वर्ड लिया गया है। ओके, ओरिजन ऑफ रेप्लिकेशन, इट मीन्स दैट रेप्लिकेशन शुड बी स्टार्टेड फ्रॉम दिस पर्टिकुलर पॉइंट ओनली। इसके बाद आपका रेप्लिकेशन बबल बनना स्टार्ट होगा और देन आपकी रेप्लिकेशन कंप्लीट होगी। सो इफ द होस्ट जीनोम इज एबल टू रेप्लिकेट इटसेल्फ, अगर जाहिर सी बात है वहां पे ORI नहीं होगा तो वहां पे क्या होगा, रेप्लिकेशन नहीं हो पाएगी ठीक से। एंड इफ द रेप्लिकेशन विल नॉट बी इनिशिएटेड दिस पीस ऑफ जीन विल नॉट बी एबल टू क्लोन और मल्टीप्लाई इटसेल्फ इन द होस्ट सेल। सो इट बिकम्स वेरी इंपॉर्टेंट कि जिस जीनोम में जाकर इंटीग्रेट हो रहा है वहां पर उसका खुद का, जिस क्रोमोसोम में जाकर इंटीग्रेट हो रहा है उसका खुद का ORI हो। ओके, सो यहां पर अगर ये ORI प्रेजेंट है तो रेप्लिकेशन जो है इनिशिएट होगी, और अगर दोस्तों रेप्लिकेशन इनिशिएट हुई है तो ये वाला जो आपका जीन ऑफ इंटरेस्ट है ये भी अपना कॉपी करेगा और बार बार कॉपीज होके मल्टीपल कॉपीज बनाएगा, एंड दिस प्रोसेस इज कॉल्ड एज क्लोनिंग एज वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड। सो ये जो क्लोनिंग यहां पर होगी दोस्तों इसकी वजह से इट गॉट मल्टीपल कॉपीज एंड इट विल बी इवन ट्रांसमिटेड टू द नेक्स्ट जनरेशन, ये अगली जनरेशन तक भी इनहेरिट होंगी। ओके, सो इनहेरिटेबल जो चीजें हैं वो भी यहां पर आपके पास आएंगी। ऑलराइट, सो दिस इज अबाउट द फेट ऑफ DNA पीस दैट इन मोस्ट ऑफ द केसेस इट विल नॉट बी इंटीग्रेटेड विद द होस्ट जीनोम बट वंस इट गॉट इनहेरिटेड इट गॉट इंटीग्रेटेड। तो ये क्या करेगा, उसके बाद इनहेरिट हो सकता है, उसके बाद ये बार बार कॉपी कर सकता है, अपने आप को क्लोन कर सकता है, और ये अपने आप को बार बार मल्टीप्लाई करेगा बिकॉज यहां पर ORI रीजन प्रेजेंट है। इन केस ऑफ प्रोकैरियोट जो ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन होता है, फॉर एग्जांपल जैसे इन केस ऑफ एसेरिशिया कोलाई, ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन को आप लोग बोलते हैं ORI-C। ओके, इन केस ऑफ सम यूकैरियोट्स लेट्स से ईस्ट, वहां पर आप इसे बोलते हैं ARS। ओके, ऑटोनॉमसली रेप्लिकेटिंग सेगमेंट। तो ये जो है अलग अलग नाम है, काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें आ गई हैं यहाँ पर जो कि NCERT में गिवन नहीं है। सो यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट जो चीज़ें हैं दोस्तों वो ये है आपका DNA ligase का काम जो कि आप रेप्लिकेशन में अलग से पढ़ेंगे, और उसके बाद ORI की प्रेजेंस इज अ मस्ट, ये होना ही चाहिए क्योंकि रेप्लिकेशन ही नहीं होगा तो देर विल बी नो क्लोनिंग। इफ देर विल बी नो क्लोनिंग तो आपका प्रोडक्ट आपको उतनी ज़्यादा अमाउंट में नहीं मिल पाएगा। ऑलराइट, सो नाउ लेट्स टॉक अबाउट अ वेरी रियल एक्सपेरिमेंट डन बाय स्टेनली कोहेन एंड हर्बर्ट बोयर। इनका जो डिस्क्रिप्शन है दोस्तों वो आपको बायोटेक्नोलॉजी के स्टार्टिंग में मिल जाएगा, जो स्टार्ट साइंटिस्ट में साइंटिस्ट के बारे में बताया हुआ होता है बिल्कुल इनिशियल पॉइंट पे बिफोर द स्टार्टिंग ऑफ चैप्टर, वहाँ पर आपको इनकी डिस्क्रिप्शन थोड़ी बहुत मिल जाएगी। सो वट दे हैव डन, दे हैव ट्राइड टू क्लोन एन एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन, एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन को क्लोन करने का काम जो है स्टेनली कोहेन और हर्बर्ट बोयर ने करने की कोशिश की। सो उन्होंने क्या किया, काफ़ी सारे अलग अलग इंडिविजुअल्स पे काम करने की कोशिश की, बैक्टीरियम्स पे जैसे कि साल्मोनेला टाइफीमूरियम, सो साल्मोनेला टाइफीमूरियम लेके उन्होंने क्या किया, उन्होंने इसके प्लाज्मिड में एक जो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन थी उसको क्लोन कराने की कोशिश की एस्चेरिशिया कोलाई में। सो हाउ इट कैन बी डन, ये जो है यहाँ से क्लीव करके उसमें ट्रांसफर कर देंगे
तो जाहिर सी बात है एस्चेरिशिया कोलाई भी जो है आपकी एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट बन जाएगी, तो ये वाली भी जो है आपकी अब रेजिस्टेंट हो जाएगी। सो यहाँ पे जो बेसिक प्रोटोकॉल है दैट इज टोटली सेम। व्हाट यू नीड टू डू ओवर हेयर, देर आर थ्री डिफरेंट प्रोसेसेस। द वेरी फर्स्ट थिंग इज टू आइडेंटिफाई द जीन ऑफ इंटरेस्ट। फर्स्टली यू हैव टू आइडेंटिफाई कि आपका जीन ऑफ इंटरेस्ट क्या है। फॉर एग्जाम्पल अगर मुझे कोई एंजाइम बनाना है, इफ आई नीड टू सिंथेसाइज एन एंजाइम, आई मस्ट आइडेंटिफाई द जीन रिस्पॉन्सिबल फॉर द सिंथेसिस ऑफ दैट एंजाइम। समझ लीजिए मुझे कोई हार्मोन बनाना है, समझ लीजिए मुझे इंसुलिन बनाना है, तो मैं क्या करूंगा, इंसुलिन बनाने वाला जो एंजाइम है, इंसुलिन बनाने वाला जो जीन है उसको पकड़ूंगा, आइडेंटिफाई करूंगा, उसके जो स्पेसिफिक सीक्वेंसेस हैं वहां पर एंडोन्यूक्लियस से क्लीव करूंगा, उस जीन को अलग से आइसोलेट कर लूंगा। सो दिस इज द वेरी फर्स्ट थिंग टू आइडेंटिफाई एंड आइसोलेट द जीन्स। नाउ सेकेंड इंपॉर्टेंट थिंग इज टू क्लोन इट। अब उसकी मैं मल्टीपल कॉपीज बनाने की कोशिश करूंगा, देन आई विल ट्राई टू इंटीग्रेट इट इनसाइड द होस्ट, मैं उसे होस्ट के अंदर इंटीग्रेट करवाने की कोशिश करूंगा। एंड चौथा प्रोसीजर यहां पर हो सकता है कि उसको मेंटेन कराने की कोशिश करूंगा इन द होस्ट सेल, सो दैट इट कैन रेप्लीकेट इट सेल्फ अगेन एंड अगेन एंड अगेन टू फॉर्म वेरियस क्लोन्स। अपने आप को मल्टीप्लाई करके वो जितनी कॉपीज हो सकती है उतनी कॉपीज बना ले, जिससे कि वो अपने आप को बेहतर तरीके से एक्सप्रेस कर पाए प्लस इनहेरिट कर पाए इन द कमिंग जनरेशंस। क्योंकि अगर एक बैक्टीरिया है उसके अंदर मैंने एक जीन क्लोन करवाया है, तो मैं ये चाहूंगा दैट द बैक्टीरिया इन विच आई हैव क्लोन्ड द जीन शुड एक्सप्रेस द सेम जीन इन कमिंग जनरेशंस, जिससे कि मुझे वो प्रोडक्ट जो है आगे आने वाली जनरेशंस भी प्रोवाइड करती रहे। सो सिमिलरली एवरी जीन हैज एन इंपॉर्टेंट फंक्शन एंड रिकम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी मेक्स इट पॉसिबल टू एक्सट्रैक्ट द प्रोडक्ट बाय यू नो गिविंग दैट जीन टू सम अदर ऑर्गेनिज्म। फॉर एग्जाम्पल हमारा इंसुलिन जो है बैक्टीरिया बना सकता है विद द हेल्प ऑफ रिकम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी एंड एक्सपेरिमेंट्स। सो एक काफी छोटा एक्सपेरिमेंट है, आप लोग बुक में दिया हुआ है, पढ़ भी सकते हैं, हालांकि इससे ज्यादा आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है क्योंकि जो ऑलरेडी हमने पढ़ लिया है बेसिक प्रोटोकॉल वो बिल्कुल सेम है। बस यहाँ पर यह है आपको जीन लेना है एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस का और उसे क्लोन कराना है इनसाइड द एस्चेरिशिया कोलाई और एनी अदर बैक्टीरियम विच इज रिलेटेड टू साल्मोनेला टाइफीमूरियम। तो आपको यहाँ पर यह नाम याद रखना है और साइंटिस्ट का नाम आपको याद रखना है स्टैनली कोहेन एंड हर्बर्ट बोयर। ऑलराइट, एंड दे हैव डन दिस एक्सपेरिमेंट इन 1972। सो अगर आप डेट मेंशन करना चाहते हैं तो आप डेट और ईयर भी मेंशन कर सकते हैं। ऑलराइट, सो दिस इज अबाउट द बेसिक थिंग्स। नाउ वी विल बी टॉकिंग अबाउट द टूल्स ऑफ रिकम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी। सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है इस चैप्टर का टूल्स। अगर आपने एक बार समझ लिए दोस्तों कि डीएनए लाइगेज का स्पेसिफिक काम क्या है, डीएनए के बाकी रिलेटेड एंजाइम्स का, फॉर एग्जाम्पल एंडोन्यूक्लियसिस का प्रॉपर काम क्या है, किस तरीके से वो जो है रिकॉग्नाइज करते हैं सिक्वेंसेस को, किस तरीके से क्लीव करते हैं और उनके फर्दर क्या क्या मॉडिफिकेशंस हो सकते हैं, वो सारी चीज़ें मैं आप लोगों को पढ़ाने वाला हूँ। यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आएंगे जैसे कि अगरोस जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस प्लस PCR, उनको पढ़ना बहुत ज़रूरी है, वो मैं आप लोगों को पूरा इन डेप्थ पढ़ाऊंगा, बहुत अच्छे तरीके से समझाऊंगा, जो कि इससे पहले वाले वीडियोस में उतना अच्छे तरीके से नहीं हो पाया था। काफ़ी सारे कॉन्सेप्ट्स मेरे भी बूस्ट हुए हैं उसके बाद, सिंस आई एम डूइंग माय मास्टर्स, तो काफ़ी सारी चीज़ें मैंने हाथ से करके देखी हैं, जैसे कि इन ग्रेजुएशन आई हैव नॉट डन अगरोस जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस, जब लास्ट टाइम मैंने ये पढ़ाया था उसके बाद मैंने किया था, सो नाउ आई हैव बेटर नॉलेज ऑफ दैट। ओके, अब अगर आप SDS पेज भी पूछेंगे तो वो मैं कर चुका हूँ। अगर आप DNA की आइसोलेशन पूछेंगे कि DNA कैसे निकालते हैं, तो मैंने DNA अलग से आइसोलेट कर रखा है, तो वो भी सारे प्रोसीजर्स अब हमें क्लियर हैं क्योंकि हम लोग सब लैब में करके देख चुके हैं। सो नाउ आई डू हैव बेटर कंसेप्चुअल क्लैरिटी कि मैं आप लोगों को एग्जैक्टली बता सकूँ कि क्या चीज़ कैसे होती है, कैसे दिखती है। पहले सिर्फ बुकिश चीज़ें बताई जा रही थी, अब सिंस वी हैव डन इट इन द लैब्स तो अब उसकी जो है बेटर क्लैरिटी मैं आप लोगों को दे सकता हूँ। ओके, सो थैंक यू सो मच गाइस फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अगर आप लोगों को पसंद आई तो आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब टू माई चैनल एंड जस्ट टेल योर फ्रेंड्स टू सब्सक्राइब इट एज वेल। थैंक यू।